हैं, रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं एंड द लेक्चर इज गोइंग टू एंड इन द मिडल, थोड़ी देर के लिए बीच में एंड होगा लेक्चर, सो डोंट वरी, आई एम गोइंग टू इमीडिएटली सेंड यू अनदर लिंक वहां पर ही, क्या कहते हैं, अकाउंट में ही, और फिर उसके बाद हम वहां से कंटिन्यू करेंगे. अब वी आर गोइंग टू बिगिन विद बेसिकली हार्ड साउंड्स क्या होते हैं, बिकॉज हार्ड साउंड्स को अंडरस्टैंड करना बिफोर यू बिगिन विद योर वेलुलर हार्ट डिजीजेस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जो आज का लेक्चर है ना, इट्स नॉट पर्टिकुलरली फ्रॉम लाइक एनी बुक, ठीक है, मैंने किसी बुक से नहीं उठाया, ये मैंने बहुत सारी जगहों से उठाया हुआ है, जिस तरह से मैंने याद किया है, और I've even used McLeod's bedside for this, कैप्टन और डेविडसन, मैंने स्टेप अप को इतना नहीं देखा इसके लिए, ठीक है. अभी तुम लोग के बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करने वाली बात है, जिसमें एग्जामिनेशन भी इन्वॉल्व होगी और बाकी चीजें भी इन्वॉल्व होंगी हार्ट के साउंड से रिलेटेड, ठीक है. तो हार्ट साउंड्स को अगर हम डिस्कस करें तो वी बेसिकली नो, स्क्रीन अगर क्लियर ना हो, डब्बे शब्द आ रहे हो तो मुझे बता देना, ठीक है. तो वी बेसिकली नो यहाँ पे कि हमारे हार्ट साउंड्स दो होते हैं मेजरली, जिनका हमें पता होता है, एक S1 होता है और एक S2 होता है. S1 तब होता है जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स बंद होते हैं, जिसमें माइट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व आता है, ठीक है. और S2 तब आता है जब आपके सेमिलुनर वॉल्व्स बंद होते हैं, जिसमें एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व आता है, ठीक है. जब ये दोनों ग्रुप्स ऑफ वॉल्व्स बंद होंगे तो आपकी S1 और S2 प्रोड्यूस होगी. हमने ये डिस्कस किया था पहले लेक्चर में, फाउंडेशन लेक्चर में, कि जब भी वेंट्रिकल्स का प्रेशर राइज करता है और वो ब्लड पुश करना चाह रहे होते हैं आउट ऑफ देम, तो कस्प की पोजीशन ऐसी होती है कि आपके जो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व हैं वो फटाफट बंद हो जाते हैं, ठीक है. ये हमें पता है बिकॉज प्रेशर उनके अंदर ऐसे डेवलप होता है कि माइट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व एट द स्टार्ट ऑफ द सिस्टली वो बंद हो जाते हैं. तो S1 की लब की साउंड जो आती है, दैट इज फ्रॉम योर माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व. फिर उसके बाद ड्यूरिंग द सिस्टली योर एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व्स आर ओपन, वो खुले रहते हैं, ठीक है, और सारा ब्लड उनके थ्रू जाता रहता है. अब जैसे ही उनके थ्रू ब्लड गुजर गया है और नेगेटिव प्रेशर आ गया है आपके वेंट्रिकल्स में, तो वो वाले जो वॉल्व्स हैं वो बंद हो जाएंगे एट द एंड ऑफ द सिस्टली, ठीक है. तो तब आएगी आपको डब की साउंड. तो हमें पता है कि S1 और S2 कब आते हैं. S1 तब आता है जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज होते हैं एट द स्टार्ट ऑफ द सिस्टली, एंड S2 तब आता है जब आपके सेमिलुनर वॉल्व्स कंप्लीट बंद होते हैं एट द एंड ऑफ द सिस्टली, ठीक है. तो ये पॉइंट है. आगे चलते हैं. अब हमें यहाँ से मैं तुम्हें फिर से बता दूं, इसको तुम्हारे लिए अंडरस्टैंड करना जरा ज्यादा आसान हो जाएगा, कि जब भी एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व जैसे ही क्लोज होंगे ना, यहाँ पे देखो क्लोज हो रही है, ठीक है. तो आपका पहला साउंड होगा, इसको हम कहेंगे S1, ठीक है. अब जैसे ही आपके एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व्स क्लोज होंगे, एपी वॉल्व्स क्लोज होंगे, जिनको सेमिलुनर वॉल्व्स भी कहते हैं, तब आपका आएगा S2. S1 और S2 सबको पता है. इज एवरीवन क्लियर? से यस. ठीक है. तो वी नो कि S1 और S2 कब प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है. अब हम चलते हैं दो और साउंड्स की तरफ. हमने पहले डिस्कस किया था S1 और S2. ये देखो कि वेंट्रिकल की जो कॉन्टिन्यूस लाइन है, दैट इज बेसिकली योर वेंट्रिकुलर प्रेशर, और जो ऊपर वाली डॉटेड लाइन है, दैट इज बेसिकली योर एओर्टिक प्रेशर, ठीक है. अब S1 तब प्रोड्यूस हुआ था जब वेंट्रिकल की सिस्टली स्टार्ट हुई थी, प्रेशर उस पर रेज हुआ था, ठीक है. और S2 तब आया था जब आपकी प्रेशर उसमें कम हो गया था और जो सेमिलुनर वॉल्व्स हैं, एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व्स, वो क्लोज हुए थे. S1 और S2 हमें पता लग गया कि हो गया है. S3 कब आया था? S3 और S4 आर द साउंड्स व्हिच आर कमिंग इन डायस्टली, ठीक है. जब आपका वेंट्रिकल्स रिलैक्स कर रहे हैं ना, तब S3 और S4 आएगा, ठीक है. S3 तब आता है जब आपका जो एट्रिया है वो, उसमें से ब्लड गिरता है आपके वेंट्रिकल्स में, तो एक साउंड प्रोड्यूस होती है, उसे हम कहते हैं S3. और S4 तब प्रोड्यूस होती है जब आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और वो फोर्सफुली ब्लड पुश करता है आपके वेंट्रिकल्स के अंदर. So all in all, the idea that we have right now is that S1 and S2 are start at this. S1 starts as systole, S2 occurs at the end of the systole, और जो S3 और S4 है वो diastole के अंदर आ रहे हैं, ठीक है. S3 is in early diastole and S4 is in late diastole. तो S3 बेसिकली S2 के करीब बनता है और S4 बेसिकली S1 के करीब बनता है, ठीक है. तो S1, S2, S3, S4 हमें समझ आ गया है कि इनके अपने अपने टाइमिंग्स होते हैं. they occur at their own timings. Everyone understand? Say yes. ठीक है, perfectly fine. बिलावल, और अगर अमीन तो आज आया नहीं, अमीन पता नहीं किधर गायब है. बिलावल अगर है तो वही बता दे, चलो गुड सीन है. दानियाल को भी समझ आ गई, परफेक्टली फाइन. ठीक है, आगे चलते हैं. अब वही वाली चीज है, उसको एक दफा फिर से मैंने दिखाया ताकि तुम लोग कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए. फर्स्ट हार्ट साउंड
AV वॉल्व्स बंद हो रहे हैं, सेकंड हार्ट साउंड सेमिलुनर वॉल्व्स बंद हो रहे हैं. वी नो दिस, हमें समझ आ गई सब चीजें. ठीक है. अब बिफोर वी गो ऑन, वी नीड टू डिसाइड कि सिस्टली वी नीड टू डिसाइड कि ना सिस्टली और डायस्टली के अंदर जो मेंबर्स थे वो हमने किस तरह याद किए थे. सिस्टली के अंदर हमने याद किया था तेरे मेरे आसपास. ठीक है. ट्राइकस्पिड रिगर्ज, माइट्रल रिगर्ज, एओर्टिक स्टेनोसिस एंड पल्मोनरी स्टेनोसिस. तेरे मेरे आसपास हमेशा आपका सिस्टली में होगा. और डायस्टली में क्या होगा? टस मस आर पार. ठीक है. टस मस आर पार स्टैंड फॉर ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, माइट्रल स्टेनोसिस, एओर्टिक रिगर्जिटेशन एंड पल्मोनरी रिगर्जिटेशन. तो सिस्टली और डायस्टली में आपके दोनों मेंबर्स डिफरेंटली, सारे मेंबर्स आपके डिफरेंटली एसोसिएटेड होते हैं. एंड दैट डिपेंड्स आपके कौन से वॉल्व्स खुले हैं और कौन से वॉल्व्स बंद हैं. उसके मुताबिक ये अपनी प्रेजेंटेशन शो करेंगे वेदर इन सिस्टली और डायस्टली. ये हमने डिस्कस कर लिया था. दिस वाज जस्ट अ रिमाइंडर फॉर यू कि हमने किस तरह सिस्टली और डायस्टली के मेंबर्स को याद किया था. ठीक है. अब हम उनकी मेंबर्स की डिटेल में जाना शुरू करेंगे. बट बिफोर दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस द हार्ट साउंड्स इन डिटेल. अब जब भी हम किसी हार्ट साउंड को सुनते हैं ना, और किसी वॉल्व को सुनते हैं, तो उसके अपने अपने एरियाज होते हैं. हर वॉल्व का अपना एरिया होगा. जो एओर्टिक वॉल्व है वो सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस राइट पैरास्टेनल स्पेस में होगा. ठीक है. राइट पैरास्टेनल स्पेस में एओर्टिक वॉल्व होगा. और जो लेफ्ट पैरास्टेनल स्पेस है, सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस, वहां पर आपका पल्मोनरी वॉल्व होगा. अभी 3 को भूल जाओ, 3 को याद मत करो. अभी 1, 2 और 4, 5 हम डिस्कस कर रहे हैं. जो फोर्थ है दैट इज बेसिकली योर ट्राइकस्पिड वॉल्व. ट्राइकस्पिड वॉल्व की आपकी ऑस्कल्टेशन होती है फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस और होती है वो राइट पैरास्टेनल बॉर्डर पे. और जो माइट्रल वॉल्व है वो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन में होता है. और वहां पे आपको बेसिकली सुनाई देता है. तो यू नो द पोजीशंस ऑफ ऑल दीज वॉल्व्स कि कौन सा वॉल्व कहां पर होगा. तो इसको याद करने का तरीका ये है कि आप इसको याद कर लो. एपी ताहिर मिनास, असिस्टेंट प्रोफेसर ताहिर मिनास, मैंने इस तरह याद किया था. स्टार्टिंग फ्रॉम द टॉप राइट एंड एंडिंग टू द बॉटम लेफ्ट, असिस्टेंट प्रोफेसर ताहिर मिनास. इस तरह करके याद कर लो. मैंने ये निमोनिक बनाया हुआ है. और ना इस तरह याद हो जाएगा तुम लोगों को. ठीक है. तो रिमेंबर कि इन सब एरियाज को अगर आपने सुनना है किसी एरिया की रिगर्ज या स्टेनोसिस को, तो आपने कहाँ कहाँ पर अपना स्टेथोस्कोप रखना है. तो दिस मैटर्स अ लॉट. यू शुड नो दीज पोजीशंस. आगे चलते हैं. अब हमें ये पता था कि नॉर्मल हार्ट साउंड में S1 S2 क्यों प्रोड्यूस होते हैं. ठीक है. S3 और S4, S3 तब प्रोड्यूस होता है जब अर्ली डायस्टली में जाता है और रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही होती है और सडनली ससेस कर जाता है ब्लड फिल करते हुए. और S4 तब प्रोड्यूस होता है जब लेट डायस्टली में एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और हाई एट्रियल प्रेशर आता है. मुझे बताओ कोई भी चैट बॉक्स के अंदर कि S3 कब प्रोड्यूस होता है. S3 की फाइंडिंग कब आती है. व्हेन डू यू सी S3 सुनाई कब देता है. Guys, I'm going to take a break. एक सेकंड की मैं लूंगा छोटी सी. मुझे हॉस्पिटल से कॉल आ रही है. And I'm going to call you back. अच्छा. सो कमिंग बैक, S3 गैलेप तुम लोगों ने सही लिखा. लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, हार्ट फेलियर, इन सब के अंदर ही बेसिकली होगा. ठीक है. तो these are the conditions in which your S3 is going to be apparent. S4 कब होगा. What do you think S4 कब होता है. S4 can occur in ventricular hypertrophy. That is very good. Ventricular hypertrophy में हो जाएगा. ठीक है. तो इट डिपेंड्स कि कहाँ कहाँ और कब कब आपका बेसिकली हो रहा है. सो गाइस, आई एम बैक. आई एम सॉरी तुम्हें प्रॉब्लम्स हो रहे हैं बीच में क्योंकि मुझे अस्पताल से पता नहीं क्यों कॉल आ रही है. अच्छा. S4 में क्या होता है कि लेट डायस्टोली के अंदर होता है, क्रॉनिक हाइपरटेंशन में होता है क्योंकि क्रॉनिक हाइपरटेंशन की वजह से बेसिकली आपकी लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी होती है और हाइपरट्रॉफिक वेंट्रिकल में भी होगा. और तुम्हें भी पता है कि हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी में भी ऑब्वियसली S4 ज्यादा होगा. ठीक है. तो बेसिकली तब होता है जब आपका वेंट्रिकल स्टिफ हो जाता है और आपका एट्रिया पुश करेगा उसके थ्रू. जब व्हेन इट्स गोइंग टू पुश थ्रू दी स्टिफ वेंट्रिकल, उस पे जाके जोर का लगेगा ना ब्लड,
तो S4 प्रोड्यूस होगी। अभी हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं आगे। नाउ कमिंग टू द फर्स्ट हार्ट साउंड S1, हमने डिस्कस किया ऑनसेट ऑफ स्टडी पे प्रोड्यूस होता है, ये हमें पता है। प्रोड्यूस बाय द क्लोजर ऑफ AV वाल्व्स, ये भी हमें पता है। अब ये लाउड कब होगा? लाउड तब होगा जब ये हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन में जा रहा होगा पेशेंट, एनीमिया में, प्रेगनेंसी में, थायरोटॉक्सिकोसिस में या माइट्रल स्टेनोसिस में ये लाउड होगा। ठीक है। अब हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन यू शुड जस्ट रिमेंबर कि किस में लाउड होगा, यू शुड नो कि किस किस जगह पे लाउड होता है S1। ठीक है। बाकी मैं इसके तुम्हें थ्योरी समझाता हूँ, तुम्हें समझने की जरूरत नहीं, बट आई एम गोइंग टू टेल यू फॉर योर कांसेप्ट्स। हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन में क्या होता है, एनीमिया, प्रेगनेंसी और थायरोटॉक्सिकोसिस में आपकी वेंट्रिकल की जो कॉन्ट्रैक्शन पावर होती है ना, वो इंक्रीज कर जाती है और वो स्ट्रांगली कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है। बहुत स्ट्रांग तरीके से वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा। सही है। जब वो स्ट्रांग तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बेसिकली क्या होगा कि इट्स गोइंग टू सेंड मोर प्रेशर टुवर्ड्स द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। माइट्रल वाल्व के ऊपर वो स्ट्रांग किस्म का प्रेशर भेजेगा। सही है। एंड व्हेन दैट प्रेशर हिट्स द माइट्रल वाल्व तो वो जोर से बंद होगा। ठीक है। हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, जब भी एनीमिया होता है आपकी बॉडी को कम ऑक्सीजन मिल रहा है, प्रेगनेंसी में एक बच्चा, एक फीटस है जिसको ज्यादा ब्लड चाहिए, थायरोटॉक्सिकोसिस में आपकी हाई मेटाबॉलिक स्टेट होती है। इन ऑल दीस थ्री स्टेट्स व्हाट द बॉडी डज इज दैट इट आस्क्स द हार्ट टू पंप मोर स्ट्रांगली, एंड व्हेन इट इज गोइंग टू पंप मोर स्ट्रांगली तो उसकी वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन पावर इंक्रीज कर जाएगी। एंड जब वो प्रेशर इंक्रीज करेगा ना तो माइट्रल वाल्व उतनी ही ज्यादा जोर से बंद होगा। समझ आ रही है? माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व दोनों ज्यादा जोर से बंद होंगे, जिसकी वजह से आपको लाउड S1 समझ आएगा। थायरोटॉक्सिकोसिस में आप हाई मेटाबॉलिक स्टेट में जाते हो क्योंकि आपका मेटाबॉलिज्म तेज हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है और हार्ट का जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी है वो इंक्रीज कर जाती है। माहिन, दिस वाज इट। माइट्रल स्टेनोसिस में क्या होता है कि माइट्रल स्टेनोसिस का हमें पता है कि आपका बेसिकली हार्ट सही तरह, आपका जो माइट्रल वाल्व है वो सही तरह खुल नहीं रहा है ना। स्टेनोसिस का ये मतलब होता है ना। तो स्टेनोसिस में जब वो चीज नहीं खुल रही होती, इट डजंट मीन कि वो बंद नहीं होगी। रीगर्स का मसला था ना कि वो बंद नहीं होती। अब माइट्रल स्टेनोसिस में ये होता है कि आपके जो वेंट्रिकल के, आपके जो माइट्रल वाल्व के कस्प्स है ना वो स्टिफ हो जाते हैं, और जब वो कस्प स्टिफ हो जाते हैं तब ये होता है कि वो जोर से एक दूसरे के साथ क्लैस्प करते हैं। जब वो बंद होते हैं ना स्टिफ वाल्व्स, तो वो जोर के साथ एक दूसरे से टकराएंगे माइट्रल स्टेनोसिस में। माइट्रल स्टेनोसिस इज बेसिकली अ डिजीज व्हिच अकर्स इन डायस्टली, है ना। मगर डायस्टली में उसके साथ क्या होता है कि आपको साथ में डायस्टली में एक मरमर सुनाई देगा और साथ में आपको लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड देगा, क्योंकि उसके जो कस्ट है ना वो स्टिफ हो चुके हैं, तो वो जोर से बंद होंगे। ठीक है। यहां तक आई होगा, सबको समझ आ गई होगी इसकी सारी थ्योरी। सॉफ्ट में क्या होता है कि हार्ट फेलियर में ये होता है कि आपका हार्ट सही तरह पंप नहीं कर रहा होता, सिस्टोलिक फेलियर में चला गया है, कॉन्ट्रैक्शन सही तरह नहीं कर रहा। जब कॉन्ट्रैक्शन सही तरह नहीं करेगा तो प्रेशर सही तरह प्रोड्यूस नहीं होगा। जब प्रेशर सही तरह प्रोड्यूस नहीं होगा तो क्या होगा, वॉल्व उतनी ताकत से बंद नहीं होगा। ठीक है। सिस्टोलिक हार्ट फेलियर की बात कर रहे हैं। और इवन माइट्रल रीगर्स में देख लो कि माइट्रल रीगर्स में योर वॉल्व इज नॉट क्लोजिंग प्रॉपर्ली। जब वो क्लोज ही नहीं करेगा सही तरह से तो ऑब्वियसली उसकी हार्ट साउंड भी सॉफ्ट हो जाएगी। ठीक है। यहां तक सबको समझ आ गया? सही, यस, ये थोड़े मुश्किल कॉन्सेप्ट्स थे। तो हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन में जोर से वॉल्व बंद हो रहा है, माइट्रल स्टेनोसिस में जोर से वॉल्व बंद हो रहा है। लेकिन जो सॉफ्ट, जब आपका हार्ट साउंड आता है ना, तब आप माइट्रल रिगर्ज और हार्ट फेलियर में इससे आता है क्योंकि हार्ट फेलियर में सिस्टोलिक प्रेशर कम हो जाता है, पेशेंट का हार्ट सही तरह कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता, तो वो फोर्सली उसके वर्व्स क्लोज नहीं होते जितने फोर्सफुली उनको होना चाहिए, फॉर एग्जांपल इन हार्ट फेलियर। और माइट्रल रिगर्ज में भी उसके हार्ट वर्व्स सही तरह क्लोज नहीं होते, एंड व्हेन दे डोंट क्लोज इन माइट्रल रिगर्ज, व्हाट हैपेंस इज कि उनकी आवाज भी कम हो जाती है। ठीक है। तो दिस इज व्हाट यू हैव टू रिमेंबर। आगे चलते हैं। अब सेकंड हार्ट साउंड कब आता है? सेकंड हार्ट साउंड हमें याद किया था कि एंड ऑफ सिस्टम में आएगा, क्लोजर ऑफ द सेमीलुनर वर्व्स की वजह से होगा। ठीक है। इसके दो कंपोनेंट्स होंगे, A2 और P2। ठीक है। जो ये हार्ट साउंड है ना A2 P2, ये स्प्लिट कर जाती है अंडर सम सर्कमस्टांसेस, कुछ सर्कमस्टांसेस में ये स्प्लिट कर जाती है। सही है। अब याद करो, हमने पल्मोनरी हाइपरटेंशन में पढ़ा था कि P2 इंक्रीजेस व्हेन देयर इज पल्मोनरी हाइपरटेंशन। इसी तरह से जब भी सिस्टेमिक हाइपरटेंशन होगी ना तो A2 लाउड होगा, और जब पल्मोनरी हाइपरटेंशन होगी तो P2 लाउड होगा, बिकॉज जो उनको फोर्स मिल रही है ना ऑपोजिट एंड से, वो स्ट्रांग हो जाती है हाइपरटेंशन में और वो जोर से बंद होंगे। तो A2 इंक्रीजेस इन aortic valve की जो स्ट्रांग, जो लाउडनेस होती है वो इंक्रीज कर जाती है इन सिस्टेमिक हाइपरटेंशन, बिकॉज सिस्टम में ज्यादा ब्लड है एंड इट्स गोइंग टू एक्सर्ट मोर फोर्स ऑन द aortic valve to close at the end of the systole. And similarly same happens with the pulmonary valve. तो aortic
वॉल्व सिस्टेमिक हाइपरटेंशन में ज्यादा ऊंचा हो जाएगा, और P2 जो पल्मोनरी वॉल्व है वो पल्मोनरी हाइपरटेंशन में ज्यादा ऊंचा हो जाएगा। ये कल मुझे हसन गुंदल ने बात ऐड की थी, मैंने ये स्लाइड्स में ऐड नहीं किया, फॉरगॉट टू ऐड दिस। ठीक है, लेकिन जो ये हार्ड साउंड है ना, क्योंकि इसमें दो कंपोनेंट्स हैं A2 और P2, ये स्प्लिट कर जाती है कभी सर्टन अंडर सम सर्कमस्टांसेस। ठीक है, तो ये स्प्लिट कर जाएगी। अब नॉर्मल हार्ड साउंड कैसी होती है, वाइड स्प्लिटिंग कैसी होती है, फिक्स स्प्लिटिंग कैसी होती है, और साथ में पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग कब होती है। ठीक है, अब नाउ यू हैव टू रिमेंबर दिस कि फिक्स्ड स्प्लिटिंग ना एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट की वजह से होती है। ये बार बार एमसीक्यू आया हुआ है, इसको अच्छी तरह से याद कर लो। ठीक है, अब नॉर्मली क्या होता है कि नॉर्मल जो पेशेंट होता है ना वो एक्सपायर करता है तो इसका S2 साथ ही होता है। जब वो इंस्पायर करता है ना तो राइट साइडेड कार्डिक इनपुट इंक्रीज कर जाती है, वेनस रिटर्न इंक्रीज करता है, तो राइट वेंट्रिकल में सामान ज्यादा हो जाएगा, तो पल्मोनरी वॉल्व आहिस्ता से क्लोज करेगा, थोड़ा लेट क्लोज करेगा, तो उसको हम कहते हैं फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। सही है, एओर्टिक वॉल्व पहले क्लोज कर जाएगा और पल्मोनरी वॉल्व बाद में क्लोज करेगा। लेकिन वाइड स्प्लिटिंग कब होती है? वाइड स्प्लिटिंग तब होती है जब पल्मोनरी स्टेनोसिस में होता है या राइट पंडर ब्रांच ब्लॉक में होता है। सही है, अब पल्मोनरी स्टेनोसिस में क्या होता है कि आपका जो वॉल्व है ना उसके अंदर से ब्लड फ्लो कम जा रहा होता है, तो आपका पूरा ब्लड नहीं निकलता, तो इवेंचुअली द वॉल्व इज ओनली गोइंग टू क्लोज व्हेन द प्रेशर इज गोइंग टू बी इक्वलाइज्ड ऑन बोथ साइड्स। तो जब भी पल्मोनरी स्टेनोसिस होता है ना पेशेंट को, तो उसका वॉल्व पूरी तरह क्लोज नहीं करता, और इवेंचुअली ये होता है कि सॉरी उसका वॉल्व पूरी तरह ओपन नहीं करता, ये इसको भूल जाओ क्लोज वाली बात को, उसका वॉल्व पूरी पूरी तरह पल्मोनरी वॉल्व पूरी तरह ओपन नहीं करेगा। अब जब वो ओपन नहीं करेगा तो इवेंचुअली ये होगा कि ब्लड टाइम पे नहीं निकलेगा, तो उसका क्लोजर लेट हो जाएगा। क्लोज करेगा वो, लेकिन क्लोजर लेट हो जाएगा। ठीक है, तो जो वाइड स्प्लिटिंग है ना उसको, इसका जो कॉन्सेप्ट है ना वो याद करने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हें ऐसे ही बता रहा हूँ ताकि तुम्हें याद, तुम्हारे नॉलेज के लिए। बस अगर रट्टा मारे तो रट्टा ही मार सकते हो, मगर मैंने कॉन्सेप्चुअली सब कुछ याद किया हुआ है। वाइड स्प्लिटिंग आपकी पल्मोनरी स्टेनोसिस और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में होती है। ठीक है, अब राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में क्या होता है कि राइट साइड पे इलेक्ट्रिसिटी स्लो हो जाएगी। राइट बंडल ब्रांच पे पूरा जो बंडल ब्रांच है जो अपने राइट वेंट्रिकल को सप्लाई कर रहा है उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी स्लो जाएगी। जब इलेक्ट्रिसिटी स्लो जाएगी तो वॉल्व भी लेट क्लोज करेगा। ठीक है, तो राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक पल्मोनरी स्टेनोसिस में इवेंचुअली ये होगा कि पल्मोनरी स्टेनोसिस और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में होगा कि P2 बहुत लेट क्लोज करेगा कंपेयर टू A2। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया वाइड स्प्लिटिंग वाला? से यस इफ यू अंडरस्टैंड, इफ इस थोड़ा सा मुश्किल कॉन्सेप्ट है आई नो। ठीक है, अब हम फिक्स, अब यहाँ पे ये था कि ना पहले हमारे पास ना एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन, अभी हम पहले पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग कर लेते हैं। अब पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में क्या होता है कि P2 पहले बंद हो जाता है। ठीक है, P2 A2 से पहले बंद हो जाएगा। सही है, जब P2 और A2 पहले बंद होगा तो उसमें वही रीजन आ जाएगी, एओर्टिक स्टेनोसिस क्लोजर को लेट कर देता है, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक क्लोजर को लेट कर देता है। वही सब कुछ हो रहा है मगर आपकी राइट साइड ऑफ द हार्ट में हो रहा है, तो A2 लेट हो जाएगा और P2 पहले हो जाएगा। ठीक है, तो इसको पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग कहते हैं। तो वाइड स्प्लिटिंग पल्मोनरी स्टेनोसिस और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में होगी, और पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग आपकी एओर्टिक स्टेनोसिस और लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक में होगी। सही है, इंस्पिरेशन में क्यों इंक्रीज करी थी स्प्लिटिंग? बिकॉज इनपुट जो थी ना वेनस रिटर्न वो इंक्रीज कर रहा था। वेनस रिटर्न, गाइस आई एम गोइंग टू टेक दिस कॉल अगेन।
अच्छा गाइस, आई एम सॉरी मैं चला गया था फॉर अ सेकंड, क्योंकि ना मेरी कल ईआर नहीं थी और मुझे ईआर में बुला रही, क्योंकि जो हमारा एक और ग्रुप है ना उसकी बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म की ईआर लगी हुई है। उनके 3 दिन 72 आवर्स की कॉल है, तो उनको रिलीव ऑफ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वी आर गोइंग टू डू समथिंग अबाउट इट। अच्छा, तो द थिंग इज़ कि हमने अब तुम लोग को पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग और फिक्स्ड स्प्लिटिंग तक समझ आ गया है? सही यस, कोई मसला तो नहीं है इसमें? ठीक है, परफेक्टली फाइन, मतलब तुम लोगों को समझ आ रही है। अब हम डिस्कस करते हैं कि एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट में क्या होता है, जब फिक्स स्प्लिटिंग आ जाती है। एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट में ये होता है कि आपके जो दोनों एट्रियास है ना, उसके अंदर एक होल बन गया है बीच में। तो ऑल द प्रेशर फ्रॉम द लेफ्ट एट्रियम इट इज गोइंग टू गो इनटू द राइट एट्रियम। ठीक है, सारा प्रेशर लेफ्ट एट्रियम का राइट एट्रियम में जाना शुरू कर देगा। इवेंचुअली क्या होगा, जो ब्लड आपका लेफ्ट एट्रियम में आ रहा है ना, दैट इज गोइंग टू गो इनटू राइट एट्रियम से वो राइट वेंट्रिकल में जाएगा, और इवेंचुअली वो P2 क्या होगा, दैट इज गोइंग टू गेट प्रोलॉन्ग्ड, और वो लंबा हो जाएगा। और जो स्प्लिटिंग हो रही थी ना, जो क्या कहते हैं, इंस्पिरेशन पे जो इंक्रीज आ रहा था, वो इंक्रीज इसलिए नहीं आएगा क्योंकि जो एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट है ना, वो सारे जो हेमोडायनामिक चेंजेस होती है ना, उसके लिए कंपनसेट कर देता है। ठीक है, तो जो फिक्स स्प्लिटिंग है ना, मतलब कि एक्सपिरेशन और इंस्पिरेशन पे वो स्प्लिटिंग चेंज नहीं हो रही, कि इंस्पिरेशन के बाद वो स्प्लिटिंग इंक्रीज नहीं कर रही, दैट ओनली अकर्स इन एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये तुम लोगों को पता होना चाहिए। दिस इज गोइंग टू बी आस्क्ड विद यू फ्रॉम यू इन पीड्स। तुमसे ये पूछा जाएगा मेडिसिन के ऊपर। मेडिसिन का पूरा स्टेशन जो कार्डियो का होता है ना, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ये बातें होती हैं, सिर्फ और सिर्फ ये बातें पूछेंगे तुमसे, कुछ नहीं पूछेंगे वेलवुलर हार्ट डिजीज और फिक्स स्प्लिटिंग और पता नहीं फलाना स्प्लिटिंग, जो जो स्प्लिटिंग है ना वो पूछेंगे। तो दैट इज दिस इज समथिंग यू हैव टू रिमेंबर। ठीक है, तो फिक्स स्प्लिटिंग आपकी एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट के अंदर होती है। सही है, अब आगे चलते हैं। अब सेकंड हार्ट साउंड, थर्ड हार्ट साउंड यहाँ तक समझ आ गया, एएसडी समझ आ गया, एट्रियल सेप्टर डिफेक्ट में फिक्स स्प्लिटिंग हो जाती है एंड एवरीथिंग। से यस, क्योंकि आई वांट यू टू गेट दिस कॉन्सेप्ट, और तुम्हें याद होनी चाहिए चीजें। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर दीस थिंग्स। अमीन, तुम्हें समझ आ रही है? तुम लेट आए थे आज, मैं देख रहा हूँ तुम जरा लेट आए थे, तो मैं आई जस्ट वांट टू मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड। यार देखो, पैराडॉक्सिकल, हाँ पैराडॉक्सिकल फिर से बता दें, ठीक है। अच्छा, अब मैं तुम्हें बताता हूँ, देखो आई एम गोइंग टू रिपीट दिस वंस मोर। इसमें ये सीन है कि ना, देखो नॉर्मल में क्या होता है कि इंस्पायर जब करते हैं तो आपका वीनस इनपुट इंक्रीज करता है। जब वीनस इनपुट इंक्रीज करता है ना, तो इवेंचुअली ये होता है कि आपके राइट वेंट्रिकल में ब्लड ज्यादा आ जाता है। तो आपका पल्मोनरी वॉल्व जो है, जो राइट वेंट्रिकल के बाद आता है, वो लेट क्लोज करेगा क्योंकि इससे सारा ब्लड निकालना है। यहां तक हमें सबको पता है, ठीक है। अब जो वाइट स्प्लिटिंग है, वो तब होती है जब पल्मोनरी स्टेनोसिस होता है या राइट बंडल ब्रांच होता है। राइट बंडल ब्रांच में इलेक्ट्रिसिटी लेट पहुंचती है, जिसकी वजह से P2 वॉल्व लेट क्लोज होता है। ठीक है, और जो पल्मोनरी स्टेनोसिस है, उसमें क्या होता है कि आपका वॉल्व पूरी तरह खुलता नहीं है, तो ब्लड टाइम पे निकलता नहीं है, तो इवेंचुअली वो क्लोज लेट होता है। तो पल्मोनरी स्टेनोसिस और राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक दोनों में आपका बेसिकली वाइट स्प्लिटिंग होती है। और ये इंस्पिरेशन जब भी होती है ना, इंस्पिरेशन जब बंदा इंस्पायर करता है तो वीनस इनपुट इंक्रीज करेगी और इसके अंदर एड अप कर देगी। तो जो पहले से थोड़ी सी स्प्लिटिंग थी ना, वो इंक्रीज कर जाएगी इंस्पिरेशन के अंदर। ठीक है, पैराडॉक्सिकल में क्या हो रहा था, पैराडॉक्सिकल में P2 पहले आ रहा था और A2 बाद में आ रहा था, है ना। P2 पहले था और A2 बाद में था। उसकी वजह क्या थी कि अब एओर्टिक स्टेनोसिस या लेफ्ट पल्मोनरी ब्रांच ब्लॉक हो गया है। ये तुम्हें थ्योरी पता है ना कि अगर एओर्टिक स्टेनोसिस होगा तो लेट बंद होगा, और लेफ्ट पल्मोनरी ब्रांच ब्लॉक होगा तो लेट करंट पहुंचेगा, तो एओर्टिक वाल्व लेट क्लोज होगा। अब इंस्पायर जब हमने किया, तो राइट साइड की वीनस इनपुट इंक्रीज कर गई, तो जो P2 था वो भी थोड़ा सा लेट हो गया, और जो स्प्लिटिंग थी वो इंस्पिरेशन पे खत्म हो गई। ठीक है, क्योंकि जो इंस्पिरेशन है वो आपके P2 वॉल्व को लेट कर देती है हमेशा, और जब वो लेट करती है, तो वो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में जब आपको एओर्टिक स्टेनोसिस या लेफ्ट वेंट्रिकल ब्रांच ब्लॉक होता है, तो वो एओर्टिक के साथ हो जाती है। आमतौर पे एओर्टिक उससे पहले होता है बंद। ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल कॉन्सेप्ट है, अगर समझ नहीं आता तो इट्स ऑलराइट, तुम इसको ऐसे याद कर लो, इन चीजों को ऐसे याद कर लो। याद करने के बाद तुम्हें इंशाल्लाह तुम लोग कर लोगे इसको, एमसीक्यूज कर लोगे तुम। ठीक है, फिक्स स्प्लिटिंग क्यों होती है, क्योंकि इंस्पिरेशन का जो सारा इफेक्ट होता है ना हार्ट के ऊपर, वो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट की वजह से खत्म हो जाता है, क्योंकि वो इक्वलाइज कर देती है टेम्परेचर्स प्रेशर्स को दोनों साइडों के।
जब वो इक्वलाइज हो जाते हैं तो इंस्पिरेशन का बेशक इनपुट इंक्रीज करे, उसका फर्क ही नहीं पड़ता आपको, तो फिक्स स्प्लिटिंग में जाता है। जो एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन दोनों में वो स्प्लिट होकर रहता है, क्योंकि लेफ्ट एट्रियम से राइट एट्रियम के अंदर सेप्टल डिफेक्ट के थ्रू ब्लड जा रहा है और राइट वेंट्रिकल की इनपुट इंक्रीज कर रहा है, जिसकी वजह से P2 लेट हो रहा है। इसमें इंस्पिरेशन से और वीनस इनपुट से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एट्रिया इज एक्टिंग एज अ सिंगुलर चैम्बर और उसका पूरे का एक ही सेम प्रेशर है, इनपुट से उसे फर्क ही नहीं पड़ेगा, तो फिक्स स्प्लिटिंग में चला गया। अब समझ आ गई है? आई होप कि समझ आ गया। थोड़ा सा मुश्किल है, अगर तुम्हें नहीं आता समझ तो फिर से रिकॉर्डिंग सुन लेना। ये सारा बड़ा कॉन्सेप्चुअल स्टफ है, मुझे भी बहुत मुश्किल से समझ आया था, मैंने बहुत टाइम लगाया था इसको समझने में सब चीजों को। ठीक है, कॉन्सेप्चुअली करोगे तो याद रहेगा, रट्टा मारे तो मार लो, तुम्हारी मर्जी है, मैं रट्टे नहीं मारता। ठीक है, आगे चलते हैं। अब थर्ड हार्ट साउंड कौन सा होता है? थर्ड हार्ट साउंड इज अर्ली इन डायस्टोली जस्ट आफ्टर S2। लो पिच होता है, हर्ड एज अ गैलप। रैपिड वेंट्रिकल्स ऑफ द फिलिंग, जब रैपिड फिलिंग ऑफ द वेंट्रिकल्स होती है ना, तब होती है। जैसे ही सडन सेसेशन होगी ब्लड की, तो एकदम से जाके पानी गिरेगा, उसके ब्लड गिरेगा और आपको S3 की साउंड नजर आएगी। फिजियोलॉजिकली यंग पीपल और प्रेगनेंसी में होता है, पैथोलॉजिकली हार्ट फेलियर में और माइट्री रिगर्जिटेशन में होता है। माइट्री रिगर्जिटेशन को याद मत करो, इतना जरूरी नहीं है S3 याद करना इसमें। रिमेंबर के हार्ट फेलियर में और प्रेगनेंसी ये दो चीजें हैं जिसका हमेशा MCQ आता है, कि हार्ट फेलियर और प्रेगनेंसी दोनों में होता है, लेकिन फिजियोलॉजिकली होता है यंग पीपल और प्रेगनेंसी में, पैथोलॉजिकली हार्ट फेलियर और माइट्री रिगर्जिटेशन में होता है। हमें पता है कि S3 क्यों आता है, वी नो द रीजन। S4 लेट डायस्टोली में आएगा, हमने डिस्कस किया था पहले, जस्ट बिफोर S1। लो पिच होगा जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा और जब फिलअप ब्लड करेगा अगेंस्ट कॉम्पैक्ट कंप्लायंट वेंट्रिकल्स के साथ, तब ये होगा। ठीक है, हर्ड इन डायस्टोलिक फेलियर, यस। सेवियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर हार्ट हाइपरट्रॉफी, राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी और कार्डियक इस्कीमिया। तुम लोगों ने बताया था कि सेवियर लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी और राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी में दोनों में हो जाएगा, ये तुमने मुझे बताया था। अब कार्डियक इस्कीमिया में क्यों होगा? ठीक है, कार्डियक इस्कीमिया में फोर्थ हार्ट साउंड इसलिए आएगा क्योंकि जब कार्डियक इस्कीमिया होगा तो आपका जो वेंट्रिकल है उसके ऊपर इन्फार्क्ट टिश्यू बन जाएगा। जब वो इन्फार्क्ट टिश्यू बनेगा तो उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है ना, वो खत्म हो जाएगी। ठीक है, जब वो फ्लेक्सिबिलिटी उसकी खत्म हो जाएगी उस एरिया की, तो क्या होगा कि वहां पे जाके जोर से पानी जाके, जब भी जाके ब्लड गिरेगा ना, तो इट इज नॉट गोइंग टू एक्सपैंड और वो शोर मचाएगा फटाफट। इट्स नॉट गोइंग टू रिलैक्स, वो रिलैक्स नहीं करेगा क्योंकि वहां पे इन्फार्क्टेड टिश्यू है। तो आपको S4 सुनाई देगा जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा और ब्लड जाके उस इन्फार्क्टेड टिश्यू के ऊपर गिरेगा। ठीक है, और एब्सेंट होती है फोर्थ हार्ट साउंड एट्रियल फिब्रिलेशन में। एट्रियल फिब्रिलेशन कब होती है? जब एट्रियल एफएफ में ये होता है कि आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा होता, वो फड़फड़ा रहा होता है, तो आपकी प्रॉपर्ली कॉन्ट्रैक्शन नहीं आती। जब वो कॉन्ट्रैक्शन नहीं आती तो इवेंचुअली जाके ब्लड नहीं होता, गिरता सही तरह से वेंट्रिकल्स के अंदर। ठीक है, तो हमें S1 S2 S3 S4 हमें बिल्कुल समझ आ गया है, हमें इन तीनों में प्रॉब्लम, चारों में प्रॉब्लम नहीं है। इफ यू वांट मी टू कंटिन्यू से यस, अगर कोई क्वेश्चन है तो मुझसे पूछें। ये बहुत कॉन्सेप्चुअल क्लास है, नो थोड़ा सा तुम लोग को टफ लग रहा होगा। जाइना पूछो क्वेश्चन, यू रेज्ड योर हैंड। ठीक है, बाय मिस्टेक हो गया होगा, इट्स ऑलराइट। ठीक है, तो यहां तक हमें समझ आ गया कि चारों हार्ट साउंड्स क्यों होते हैं, कैसे होता है, क्या होता है। यार देखो, एमआर इन थर्ड हार्ट साउंड, एमआर इन थर्ड हार्ट साउंड में तुम्हें माइट्री रिगर्जिटेशन के साथ पढ़ाऊंगा, तुम उसको अभी याद कर लो। ठीक है सारा, मैं तुम्हें जब माइट्री रिगर्ज पढ़ाऊंगा तो मैं थ्योरी समझाऊंगा उसके, वो ड्रिप करता रहता है ब्लड उसके अंदर, तो मैं तुम्हें सारा बताऊंगा। आई टेल यू कि इसकी रीजन क्या है। इसको याद मत करो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है माइट्री रिगर्जिटेशन थर्ड साउंड। थर्ड हार्ट साउंड का हमेशा हार्ट फेलियर के साथ और प्रेगनेंसी के साथ जिक्र आता है आमतौर पे। कार्डियक इस्कीमिया फिर एक्सप्लेन कर दे। कार्डियक इस्कीमिया में ये होता है कि आपके हार्ट का जो टिश्यू है ना, वो इन्फार्क्ट कर गया है और उसकी कॉन्ट्रेक्टिलिटी और रिलैक्सिबिलिटी डिक्रीज कर गई है। तो जब भी आपका फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है ना डायस्टोली के अंदर, जब आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो जब ब्लड पुश करेगा ना वेंट्रिकल्स के अंदर, तो वो रिलैक्स नहीं करेगा और वो इन्फेक्टेड टिश्यू के ऊपर जाके ब्लड लगेगा। तो नॉन कंप्लायंट आपका वेंट्रिकल है, नॉन कंप्लायंट वेंट्रिकल से जैसे ही लगेगा ना ब्लड, फोर्थ हार्ट साउंड ज्यादा ऊंची हो जाएगी, क्योंकि नॉन कंप्लायंट आपका इन्फेक्टेड टिश्यू पड़ा हुआ है कार्डियक इस्कीमिया में। ठीक है, और वही बात है वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी और राइट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी दोनों में। हाइपरट्रॉफी में भी आपका बेसिकली सख्त और स्टिफ और नॉन कंप्लायंट हो जाता है ना वेंट्रिकल्स, तो उसके अंदर भी आपका
हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड इंक्रीज कर जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। मर्मर्स आ गई हैं। अब मर्मर्स को मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा यहाँ पे, फिर उसके बाद हमारा वो खत्म हो जाएगा, क्या कहते हैं, टाइम। तो फिर देन आई एम गोइंग टू सेंड अनदर अदर लिंक फटाफट, और फिर मर्मर्स को कंटिन्यू करेंगे। अब मर्मर्स क्या होती हैं? अब हमें S1 S2 S3 S4 तो हमें अच्छी तरह से याद हो गए हैं, ठीक है, वी नो दीज थिंग्स, हमें पता है इनका। मर्मर होती है एक रिलेटिवली प्रोलॉन्ग्ड सीरीज ऑफ ऑडिबल वाइब्रेशंस, जो तब प्रोड्यूस होती हैं जब ब्लड फ्लो के अंदर डिस्टर्बेंस आती है, और वो जब भी ब्लड फ्लो के अंदर डिस्टर्बेंस आती है तो वो क्रिएट करती है टर्बुलेंस। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग मर्मर क्या होते हैं? टाइमिंग, इंटेंसिटी, लोकेशन, रेडिएशन, पिच एंड क्वालिटी। मर्मर्स इतने इंपॉर्टेंट हैं जितने इंपॉर्टेंट है मैं तो बता नहीं सकता कि कितने इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अगर आपको मर्मर्स नहीं आते ना तो आपका कार्डियक स्टेशन गया। आई एम टेलिंग यू कि अगर मर्मर्स तुम लोगों को नहीं आते हुए ना, तुम्हारा पीड्स का अगर कार्डियक स्टेशन हुआ तो वो भी गया, और अगर तुम्हारा मेडिसिन का भी कार्डियक स्टेशन हुआ तो वो भी गया। These are a must thing which you must know in your stations, auspicious cardiac का जो शॉर्ट केस है, और अगर कार्डियक शॉर्ट केस अगर पीड्स में आता है, दोनों में ये पूछते हैं। अगर तुम इसके नंबर लगा लो ना फाइनल ईयर के अंदर, तो सिर्फ मर्मर्स, ईसीजी और इन सबको मिला के ना, आपके मर्मर्स का अगर स्टेशन अगर आता है ना, तो 30 मार्क्स का तुम्हारा स्टेशन होता है, जिसमें तुमने मर्मर एलिसिट भी करना होगा, सुनना भी होगा, और साथ में तुमने उसको एक्सप्लेन भी करना होगा पेशेंट के अंदर। ठीक है, तो ये मर्मर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नॉट फॉर योर रिटर्न बट फॉर योर वाइवास एंड फॉर योर ऑस्पीज। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको कभी नहीं भूलना, अच्छी तरह आने चाहिए। पीड्स, मेडिसिन सब में आते हैं ये। ठीक है, हम आगे चलेंगे। हमने याद किया कि सिस्टोलिक मर्मर कौन से थे और डायस्टोलिक मर्मर थे, और कॉन्टिन्यूअस मर्मर कौन से थे। सिस्टोली S1 S2 के बीच में थी, और S2 और S1 के बीच में जो सेकंड पार्ट है उसमें डायस्टोली थी। सिस्टोलिक मर्मर हमने याद किया था तेरे मेरे आसपास, और डायस्टोलिक मर्मर हमने याद किया था टस मस आर पार। अब कॉन्टिन्यूअस मर्मर मुझे बताया किस में होते हैं, कोई भी बता दे मुझे ग्रुप चैट के अंदर। कॉन्टिन्यूअस मर्मर किस में होगा? मतलब सिस्टोली में भी आ रहा है, डायस्टोली में भी आ रहा है। एनी वाइल्ड गेस? पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस, वेरी गुड। पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस के अंदर आपका कॉन्टिन्यूअस मर्मर आएगा। ये इंपॉर्टेंट बात है, ये तुम्हें पता होना चाहिए, ये मेरा वाइवा क्वेश्चन था। डक्टस आर्टेरियोसिस के अंदर, और सिंगल चेंबर, जब आपका सिंगल आउटफ्लो ट्रैक होता है ना हार्ट का, उसके अंदर भी होता है। यहाँ तक हमने कर लिया है। आई एम गोइंग टू कंटिन्यू दिस क्लास आफ्टर आई कंप्लीट दिस। ठीक है, एंड देन वी आर रेडी टू गो। आई एम गोइंग टू क्लोज दिस ऑफ। ठीक है, तो वी आर गोइंग टू गेट बैक, आई एम गोइंग टू सेंड यू द लिंक।